हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है देव उत्तराखंड ब्लॉग में। आज हम फिर से आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। ये आपको वीडियो में देख रहे हो कि भागवत कथा, श्रीमद् भागवत कथा आज टेटेश्वरी मंदिर कोटाबाग में हो रही है। आज कथा का तृतीय दिवस है। आप सभी लोग भी आइए, यहाँ कथा का आनंद लीजिए। अपने घर परिवार वालों को सबको लाइए। हमारे यहाँ भी आज भी कथा आरती हो रही है। कथा के बाद समापन होते हैं। जंगल के बीच में ये मंदिर स्थित है, इसलिए ज़्यादा लोग अभी यहाँ पे शाम के टाइम पे हैं नहीं। फिर रात में सबको अपने अपने घर जाना होता है। रास्ते में जंगली जानवरों का खतरा बना रहता है, इसलिए सब अभी टाइम से घर से लगे। हम मिलते हैं अगली वीडियो।